ऊपर पंखा चलता है, नीचे बेबी सोता है, और बेबी नहीं सो रहा हो तो जगता है और जगते हुए हमेशा पंखे की तरफ ही ताकता है। तो मेरा ये सवाल है, जो इतनी एआई टेक्नोलॉजी बढ़ रही है तो एक बोलने वाला पंखा भी बना दो भाई, ताकि हमारा बच्चा थोड़ा उससे बतिया ही ले। अच्छा, पंखा चाहे चले या ना चले, ठंड हो या गर्मी या बरसात या कोई भी मौसम, आपको हर महीने पंखे की सफाई तो करनी ही है। और ये दिवाली में पंखे की सफाई का तो एक अलग ही अभियान होता है। पर मैं ज़्यादा टेंशन नहीं लेती, क्योंकि ये छोटा मोटा काम है, मेरे हस्बैंड ही करते हैं। मैं बड़े बड़े काम करती हूँ, जैसे उन्हें याद दिलाना कि पंखे अब साफ होने चाहिए।